ये देखिए तोता हमारे साथ नाश्ता करता है। ये अल्लाह की देन है। ये बिल्ली भी साथ बैठी होती है, नाश्ते के लिए ही बैठी होती है। और ये तोता फिर वंस अगेन, ये देखें, ये बाकायदा जैसे इंसान नाश्ता हाथों से खाते हैं ना, ये देखें। आपको कैसा लगा लाइक कीजिएगा। वंस अगेन आप देखें, देखें। थैंक यू, अच्छा लगा, लाइक करें, शेयर करें।